भैया भैया दर्शन पूछबो किया कोई दिक्कत बाजार बा कहीं कामना से रुका है चल चलते हैं फ्रंट न ले भाई अब नहीं एकदम पानी पानी है कि पानी बड़ा शुद्धि बाइक नहीं उठला दोनों कोई थी छिड़की कॉलेज निसार आप महाराज जी हमारा तो इन्हन दोनों की जो नगल को रखी है इन्हन के अपने सिद्धि से आपस में एक दूसरे से मिलान रखी दे गुरु जी हमारे मोबाइल यहाँ समझ लो मैं हमको मालिक है वो इनका बब्बा है बब्बा बहुत विद्वान यही सब क्यों बताओ हम लोग दर्शन करने चला जाते हैं भागवत कथा में लिखे भागवत कथा लिखे बड़ी चीज है। अरे आज भी यहाँ सिद्धि करे वाले हाँ सिद्धि करे वाले बैठे ठीक का कहीं कहीं कोने पढ़ल बा छोटी मोटी नहीं पढ़ल बा और सिद्धि को सगरम आप कर हाँ जब तक नहीं तब तक कोई महत्व नहीं सिद्धि में बन रहा है सिद्ध पीठ है सिद्ध पीठ बन रहा है आप पूरे भारत में कत्तव प्राचीन कही क्या काशी में कटी है काशी को प्राचीन यहाँ कटे और यहाँ प्राचीन कहीं नहीं कटे यहाँ दो तीन चीज पहली चीज तो आप ये देखें कि यहाँ ऐसा 3-4 देवी हैं जेकर की हर दिशा में दुर्गा जी जो है दुर्गा जी चुनार वहाँ हम दर्शन गए नहीं करें नहीं कहन चीपा जाने चाहे कभी भी कहीं मोड़ पे से पहुँच सकते हैं हाँ उनका भी बहुत बड़ा महत्व है ये राजा जो है काशी में इनका वो हर लड़ाई या हर काम में मदद की है स्वयं जाके दुर्गा को जो देखत है उन्हें बनवावा दुर्गा कुंड हो इन्हें के था से आदेश से जब बनारस का दुर्गा कुंड वो काशी नरेश इनके प्रेरणा सुना कि वहाँ बनाओ तो हम तो लगे नजदीक हाँ समय तो है साथ अब जैसे मुंडेश्वरी का मेजा मुंडेश्वरी देवी मेजा वो मेजा राजा के बहुत बड़ी हाथ रही वो हर उत्थान में उनका साथ देते रहे और उनका बात न मानने की वजह से वो पतन पकड़े वो सब में कहें कि ये काम मत करो वो काम करना भाई करो क्या करो अपन भोगो तो ये सब देवी जौन भी है अपने किसी न किसी रूप में वो आपको कर ही आपको सहयोग कर ही बस ऐसे आज भी दिल्ली था तो चलो दर्शन करे फोन कर दिए गया चौबीस हमारे संग भी अंदर होगा आपके आशीर्वाद से ये लोग दर्शन दे देते हैं हम उतने बुखार घर है ना चाहे कि नीचे वैसे ही आप गोड़ एकदम लगे से लेकर डांग जाता है बगल से
एकदम स्थिर रहा, एकदम स्थिर होके जाए भैया